बदलते मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी और बंद नाक आम बात है, जिसका कारण होती है कमजोर इम्यूनिटी। अब चिंता छोड़ें, इस सर्दी अपनाएं मार्क कोल्ड ड्रॉप। 13 आयुर्वेदिक तत्वों वाला काढ़ा ड्रॉप जो इम्यूनिटी बढ़ाए। इसके अलावा मार्क इनहेल इजी स्प्रे, जिसमें 3 आयुर्वेदिक तत्व हैं, बंद नाक को तुरंत खोलता है और सांस लेना आसान बनाता है। मार्क कोल्ड ड्रॉप और मार्क इनहेल इजी स्प्रे दोनों प्रोडक्ट CSIR NBRI द्वारा प्रमाणित हैं। इस सर्दी मेरे और मेरे अपनों के लिए मार्क कोल्ड ड्रॉप और मार्क इनहेल इजी स्प्रे ही है विंटर्स का सही सपोर्ट। तो देर किस बात की, आज ही ऑर्डर करें